अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम भी खैरियत से हैं। और आज हम फिर से आए एज यूजुअली ड्रीम वर्ल्ड। तुझको ही चाहा मैंने, तुझको ही माना मैंने, इश्क हुआ जब से दिल दी सदा है, तू ही जीने दी वजह है, तू ही मंगे। देखें गाइस कितना रश है ड्रीम वर्ल्ड में, पार्किंग ही नहीं मिल रही। अब देखते हैं आगे क्या होता है। उधर से जाने इधर से अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसा कि आप देखें व्लॉग में मेरी एंट्री हो ही चुकी है। और आज के व्लॉग में आप देखें कि आज हम लोग जो है वो ज़्यादा फोकस क्रिकेट वगैरह एंजॉयमेंट पे कर रहे हैं और ज़्यादा घूमना फिरना नहीं कर रहे हैं। तो आप भी इंजॉय कर रहे हैं और हम भी कर रहे हैं। देखें गाइस खाना भी है स्केट्स करते हुए। दिल ना लगाए कोई जैसे तुझसे, दिल ना लगाए कोई, रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की खाली तिजोरियां, काजल की सियाही से लिखी है जाने कितनों की लव स्टोरियां, केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रहने जाऊं कि मैं हाथ लगाऊं। भाई हो ये रहा है कि अभी तक न्यूज़ चल रही थी कि किताब जीती है और सेकंड पे जो है वो पीटीआई थी, लेकिन अभी हम रोड पे निकले हैं मेमार पे, तो यहाँ जश्न देख रहे हैं तो पीपल्स पार्टी का चल रहा है। अल्लाह ही रहम करे, अब कौन जीतता है कौन हारता है ये तो नहीं पता, लेकिन ये क्या हुआ अचानक। लेकिन बेसिकली रोड ब्लॉक हुआ है, लोग रिवर्स करने की कर रहे हैं कि भाई किसी तरह रिवर्स कर ले, लेकिन जो है वो रिवर्स करना भी मुश्किल हुआ है। अब फंस गए हैं भाई ट्रैफिक में सबके सब। सो यार जश्न मनाना है मनाओ, लेकिन थोड़ी जगह तो छोड़ दो, हम तो जा सकें, बच्चों का सुबह स्कूल है। पीपल्स पार्टी वालों रास्ता तो छोड़ दो।